अच्छा एक बात बताओ। हाँ जी। अब तो तुम दोनों सुधर गए हो। हाँ जी बिल्कुल। हाँ जी। लेकिन जब चोर थे हाँ जी। हाँ जी। तो किस तरह से चोरी करते थे? हाँ जी। एक आध वाक्य मेरे को सुनाओ हाँ जी। तो मैं हाँ चोरों जी। से अलर्ट रहूं ना। हम जैसे अब पाजी पहले ना हम एक मोहल्ला ढूंढते हैं। फिर उसके बाद पाजी उस मोहल्ले की सबसे इनोसेंट फैमिली होती है ना, जिनके पास पैसे भी हो, हाँ। वहाँ घुस जाते हैं। उसके बाद हम नौकर बन के उसकी खूब सेवा करते हैं। जिस तरह से मेरी सेवा करते हो। हाँ? एग्जैक्टली। और पाजी उसके बाद जब टोटल कॉन्फिडेंस आ जाए ना उनको, तो उनके दूध चाय लस्सी के अंदर ना थोड़ी नींद की गोली मिला के ना, बस काम हो जाता उतने में। कैसे कैसे बेवकूफ लोग हैं कि लस्सी में नींद की गोली मिली हाँ जी, हाँ जी, हाँ है जी। और उनको पता हाँ जी। नहीं चलता है कि उनके इनको जैसे पता चला बेवकूफ।